कई लोग मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज़ें नहीं होती क्योंकि स्पेस में हवा नहीं होता। बात बिल्कुल सही है, लेकिन आवाज़ें होती हैं, पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में, जिसे हम इंसान तो सुन नहीं सकते, लेकिन रेडियो वेव्स या डेटा सोनिफिकेशन के ज़रिए सुना जा सकता है। तो चलिए सुनते हैं इन ग्रह के आवाज़ों को जिन्हें नासा के स्पेस मिशन द्वारा लिया गया है।